बचपन में जब हम लोग गाँव जाया करते थे मेरे दादी के घर, तो मेरी दादी एक चटनी बहुत ही प्यार से बना के खिलाया करती थी। आज वही चटनी पूरे इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे ट्रेंड कर रही है। मैं अपनी दादी को बोला, दादी देखिए ये वही चटनी है ना जो आपको बना के खिलाता हूँ। तो मेरी दादी बोली, अरे नहीं नहीं, ये वो चटनी नहीं है, मैं ये जो तुम कर रहे हो ना पैन में, ये हम लोग डायरेक्ट गैस के फ्लेम में करते हैं। तो हम लोग अच्छा अच्छा, इसलिए इसको टेस्ट और ज़्यादा आता है। लेकिन ये जो चटनी बन रही थी सेम टू सेम वही चटनी होती है, बस इसमें फ़र्क ये है कि मेरी दादी गैस पर रोस्ट करती थी और अब हम लोग इस पे पैन पे रोस्ट करते हैं। तो मेरी दादी बोली कि ये तो बहुत मस्त बनता है, सब कोई बना रहा है, सबको मस्त लगेगा खा के। तो मेरी दादी बोली कि चल चल तू भी बना, एक काम कर मैं तेरा वीडियो शूट कर देती हूँ, तू बनाना, तू बताना कैसा बना है। तो इधर मैं अपना वायरल टमाटो चटनी बना रहा था, उधर दादी ने सत्तू पराठा बना दिया। तो हमने सत्तू पराठा के साथ टमाटो चटनी